लेट आ रहा है। अब सही हो गई। नहीं तो हम बोलने के 10 मिनट बाद इसमें वो पलट। बस हम अब थोड़ा सा देर रहेंगे और फिर हम 3 मिनट फेस लाइव में रहेंगे, फिर हम म्यूट हो जाएंगे। सब लोग प्लीज़ सपोर्ट करते रहना रात भर। सबके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। और देखिए कितनी अच्छी दवाई भी बताई हमने, कुछ अलग लगाया है आज। हाँ, आज अलग लगाया। इसको हॉरिजेंटल लाइव कहते हैं। इस लाइव को लगाने के 2 फायदे होते हैं। एक तो ये लाइव भी हो जाती है और इसमें बीच में अपन हाईलाइट कर सकते हैं, तो अपन का वीडियो वाला काम भी हो जाता है। तो ये हमको भी हैं जिनके तीनों चैनल मोनो हो गए हैं, उन्होंने बताया कि आप इस तरह करा करिए, तो इससे आपका दोनों काम हो जाएगा। अगर आप वीडियो नहीं बनाई तो वीडियो की जगह ये 5 मिनट का हॉरिजेंटल लाइव से इसका वीडियो मायने रखता है। हम 5 मिनट अगर इसको वो कर देंगे तो ये काम आ जाता है। क्या लगा? कुछ अलग लगाती हैं क्या? लाइव आज यूट्यूब अलग ओपन हो रहा है। ओह, तब अच्छा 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 अच्छा। जैसा भी हमने इसमें 5 मिनट कर लिया ना, 5 मिनट का हम वो कर सकते हैं क्या, अभी 5 मिनट बाद हम चाहें तो इसको थोड़ा सा हाईलाइट करके अपने पास वो रख सकते हैं इसका वीडियो। आज हमने सीतोफल आदि खाने की प्रोसेस बताई शुरू शुरू में कि कैसे खाना चाहिए, किसे खाने से क्या फ़ायदा होता है। और जिसके लिए बताया वो तो आई नहीं लाइव में, मुन्ना भैया के लिए बताया था तो आई ही नहीं लाइव में। तुम्हें तो पता ही है, शुभी प्रखर को भी पता है कि कैसे खाना चाहिए सीतोफल आदि। हमारी आवाज आ रही है? शुभी, आवाज आ रही है हमारी? लाउड एंड क्लियर। आया पीछे से बोलने, लाउड एंड क्लियर। इतना अच्छा बोलते हैं, मीठा मीठा है। बदमाश। लाउड एंड क्लियर। ओह, और खाना हो गया? क्या बना आज खाना? राजुल, क्या खाया खाना? शुभी, खाना क्या खाया तुम लोग ने? बहुत टेस्टी सब्जी है। ओ, दही और आलू दे पराठे बढ़िया लगे होंगे। आलू के पराठे और दही। हमने भी सुबह आलू के पराठे और आमरस खाया था, बहुत टेस्टी लगा था। और जया तो आलू के पराठे अच्छे बनाती भी है और टेस्टी भी बनाती है और बहुत अच्छा लगा था। हमने खाया था और साथ में चटनी भी खाई थी टमाटर की, टमाटर लहसुन धनिया पत्ती। इलायची वाला तो हमको नहीं अच्छा लगता, हमको तो सिर्फ आमरस दूध वाला। इलायची की स्मेल मुझे कम पसंद है, इसलिए चाय भी लोग इलायची वाली ज्यादा पीते हैं ना, मुझे कम अच्छी, मुझे अदरक वाली अच्छी लगती है। आज तो जूही सपोर्ट नहीं करेगी ना अंतरिप सपोर्ट करेंगे, उनसे आशा रखना तो बेकार है। अच्छा, स्मेल नहीं आई तुमको? अच्छा है, बढ़िया है।